हेलो। हेलो सुनीता, मायके आ गई? तू तो अपने पति ही भूल गई। हाँ, मायके में तो मौज ही मौज है। अब क्या कर रही है? कुछ ना, बाजार आई, रेस्टोरेंट में खानू खा रही हूँ। ओहो, रेस्टोरेंट? हम खवा ले खानो। तुम होते तो तुम्हें भी खवा लेती। तू जा रेस्टोरेंट में खानो खा रही है ना, मैं वहाँ के मेन गेट पे ही खड़ा हूँ।